दोस्तों स्वागत है आपका। मैं हूं स्पर्श अवस्थी। ये मेरी पहली वीडियो का दूसरा पार्ट है। आज मैं आपको दिखाऊंगा कि चिकन डिनर करने में कैसे आसानी होगी आपको। ये मशीन से तो आप वाकिफ ही होंगे। इसमें टोकन डालो और अपने आप ही कुछ ना कुछ सामान आ जाता है। कभी कभार कुछ अच्छा भी आ जाता है, जैसे कि देखिए M762 मुझे गोलियां मिली। M762 क्योंकि मेरे पास ऑलरेडी थी। M762 बहुत अच्छी गन है, बैरल कहते हैं इसे। मैंने आपको पहली वीडियो में भी बताया था और मैं इसके दूसरे पार्ट पे भी आपको बता रहा हूँ कि इसे बैरल कहते हैं। इसकी पावर भी बहुत ज़्यादा है। और हमारे पास दूसरी गन जो है वो है M416। हमारे पास अच्छा खासा मेडिसिन है और हमारी पावर भी सही है। लेकिन अगर हमें इसमें चिकन डिनर करना है तो हमें टीम के साथ रहना जरूरी है। मैंने आपको दिखाने के लिए अलग उतरा था कि आपको यहाँ पे सारा सामान मिल जाता है, लेकिन अब हम लोग को टीम के साथ जाना होगा, क्योंकि टीम के साथ ही खेलने में हमारी भलाई है और टीम की भी भलाई है, क्योंकि बिना टीम वर्क के चिकन डिनर नहीं हो सकता है। तो दोस्तों, मैं थोड़ी देर में अपनी टीम के पास जाऊंगा। जल्दी से मैं ये कॉइन्स खर्च कर देता हूँ। उससे पहले मैं आपको आज कुछ लोकेशन सिखाने वाला हूँ जो आपको यहाँ से चिकन डिनर करने में, अगर यहाँ पे जोन बन गया तो यहाँ पे चिकन डिनर करने में आसानी होगी। यहाँ पे मैं वैसे अक्सर आता हूँ, तो मैंने यहाँ की हर एक चीज को खोजा है। तो मैं ये सामने वाले स्क्वाड हाउस में जाने वाला हूँ। धीरे धीरे जा रहा हूँ क्योंकि 968 की पिंग आ रही है। दोस्तों आप देख सकते हैं बगल में कि बैग के नीचे पिंग लिखी रहती है। तो ये बैग के नीचे पिंग लिखी हुई है। अगर ये 100 की आ रही है दोस्तों, तो ये बहुत अच्छी है। ये अपने आप ग्रीन हो जाती है। जैसे अभी देखिए दोस्तों, मेरी 968 की पिंग आ रही है। अभी ये वापस 180 की हो गई है। अब थोड़ा ठीक है। अब हम लोग आराम से चल सकते हैं। देखिए हमारा 2 नंबर नॉक हो चुका है। मैं अब आपको लेकिन लोकेशन दिखाने जा रहा हूँ कि अगर यहाँ पे आपकी सीढ़ियों पे बंदा है और आपको उससे फाइट नहीं लेनी है, तब आप यहाँ ऊपर ऐसे जा सकते हैं और आराम से लेट सकते हैं। उसे नहीं पता चलेगा कि यहाँ पे भी कोई हो सकता है। लेकिन अगर आपको उससे फाइट लेनी है तो आप यहीं से बैठिए और यहीं से पीक करके उसे मार सकते हैं बहुत ही आसानी से, अगर एक बंदा है। लेकिन अगर दोस्तों 4 से 3 बंदे हैं तो मेरी सलाह मानिए, मत मारिए, क्योंकि आप बचने के चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। तो चलिए दोस्तों, हम लोग अपने दोस्तों के पास चलते हैं। एक मैं एनर्जी ड्रिंक पी लेता हूँ। तो देखिए दोस्तों, मैं यहाँ पे सब कुछ लूट चुका हूँ, इसलिए मेरे यहाँ पे रुकने का मतलब बनता नहीं है। मैंने आपको एक और चीज बताई थी कि इसी के जस्ट आगे 2-4 और बिल्डिंग है। अगर आपको वहां कभी यहाँ कभी सामान ना मिले तो वहां पे भी एक बार राउंड लगा लीजिएगा, क्योंकि यहाँ नहीं मिला तो वहां पक्का मिल जाएगा। जैसे आपको अगर कभी स्कोप नहीं मिला या गन नहीं मिली कोई अच्छी आपको चाहिए जो हो, तो आप आगे जरूर राउंड मार लीजिएगा। मेरे पास मुझे दोनों चीज मिल गया है, क्योंकि मुझे 2x ही चाहिए था अभी तक। और वैसे हम लोग बंदों को मार के ले सकते हैं। जब 2x मिल गया है तो हम लोग बंदों को मारना आसान होगा। जैसे कि देख सकते हैं, गाड़ी निकल रही है मेरे बगल से, बंदे जाने की कोशिश कर रहे हैं। मैं यहाँ पे 2-4 फायर भी करूंगा अभी, जैसे कि बंदे आ जाए और मैं आपको दिखा सकूं कि टैक्टिक्स क्या होती है बंदों को मारने की जब वो गाड़ी से आए। जब बंदा एक गाड़ी से आता है तो उसे संभलने का मौका नहीं देना चाहिए। अगर वो संभल गया तो फिर हमारे लिए दिक्कत हो सकती है। अगर लेकिन वो जब एकदम गाड़ी से उतरता है ना, उसी समय मार दो तो दोस्तों मेरा यकीन करो, वो हड़बड़ा जाता है और फिर वो देख नहीं पाता है कि बंदा कहाँ है, ये कहाँ है। अच्छा, अगर यहाँ पे है दोस्तों, आप चारों तरफ से घिर गए हो, तो बस यहाँ पे आइए और ऐसे लेट जाइए और आपको कोई शोर मचाने की जरूरत नहीं है। आपके यहाँ पे फुटस्टेप बहुत कम आते हैं। अगर आप प्रोन होके चलेंगे तो फुटस्टेप बहुत ही कम आएंगे। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपको बताया था कि ये लोकेशन बहुत ही अच्छी है। इस लोकेशन पे आपको सब कुछ मिल सकता है जो भी आपको चाहिए। इस लोकेशन पे मैंने भी खूब सारे चिकन डिनर किए, हो सकता है इस बार भी मैं चिकन डिनर कर दूं। तो जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे बताया था कि चिकन डिनर की कोशिश करना जारी है, तब तो मैं आपको लोकेशन सिखा रहा हूँ। अगर किसी को पता ना हो कि इसके ऊपर भी ऐसे चढ़ सकते हैं और पूरा क्लोजर ले सकते हैं पूरे व्यू का, तो आपको मैं ये दिखाई दे रहा हूँ कि जिसको ना पता हो उसको भी पता हो जाए। देखिए जैसे कि जोन आ चुका है
हमारे दोस्त भी आ चुके हैं। अब हम लोग को यहाँ से चलना चाहिए। दोस्तों ज्यादा हाइट से कूदने से हम लोग मर भी सकते हैं। यही पबजी वालों की खासियत है कि उन्होंने सारी चीज एकदम एग्जैक्टली बनाई हुई है। मेरे दोस्त आ रहे होंगे मेरे साथ गाड़ी लेके। मैं यही आपको जगह दिखा रहा था बार बार, जहाँ पे मैंने एनिमीज हेड का मार्क करा है। यहाँ पे आप जरूर हो लीजिएगा अगर आपको सामान नहीं मिला है। देखिए बंदा आ गया है। लगातार मुझे शॉट्स पड़ रहे हैं लेकिन बंदा नहीं दिख रहा है। मैं इस पत्थर के पीछे चले जाता हूँ किसी तरीके से। मेरे दोस्त ने नॉक किया उसे। जैसे कि मैंने आपको बताया था कि टीम वर्क ऑलवेज वर्क्स। मैं देख रहा हूँ वहां पे पहाड़ी पे शायद बंदे हैं, लेकिन मेरे पास कोई ऐसा खास स्कोप नहीं है तो मैं क्लोज रेंज में भी मार सकता हूँ। कोशिश करता हूँ कि मैं अपने दोस्तों के पास ही चले जाऊं, जिससे कि वहां पे जाके मैं थोड़ा सामान वामान ले सकूं। देखिए दोस्तों, ये ऐसी लोकेशन है जहाँ पे कभी कभार एनिवर्सरी मेला भी लगता है। तो जब एनिवर्सरी मेला लगता है तो दोस्तों आपको यहाँ आना बहुत कम, मतलब बहुत मुश्किल से आना होता है, क्योंकि यहाँ पे बहुत बंदे होंगे। तो आपको बचने के लिए यहाँ पे नहीं आना चाहिए। तो जब आपको अगर कैंपिंग कर रहे हैं और यहाँ पे एनिवर्सरी मेला है तो आप यहाँ ना आए, यही मेरी राय है। मैं अपनी गाड़ी लेके चल रहा हूँ। मैं अपने दोस्तों को बैठा लेता हूँ। देखिए 28 बचे हुए हैं, हमें टॉप 10 में तो आना ही आना है। इसलिए हम लोगों को जोन में चलना चाहिए और हम लोग कोशिश करेंगे कि हम लोग टॉप #1 भी आ जाए, जिससे कि मैं आपको दिखा पाऊँ कि ये जगह कितनी काम की है। अगर मैं दोस्तों #1 आ गया तो आप समझ जाना कि ये जगह कितनी काम की है। मेरे किल्स भी हो गए हैं, मेरे पास सामान भी है, मैं उसमें भी आ जा रहा हूँ। #20 में तो मैं आ ही गया हूँ। तो दोस्तों इससे तो साबित ही हो रहा है कि ये जगह कमाल की है। जैसे कि देख सकते हैं गाड़ी एकदम वो हो रही है, ग्लिचिंग मोड पे आ रही है, क्योंकि 968 की पिंग आ रही है। तो मैं उतर जाता हूँ गाड़ी से, कोई और चला ले। जैसे कि 2 नंबर उतर गया है तुरंत। मैं उतर रहा हूँ गाड़ी से। अब वापस चलते हैं। अब सही हो गई है मेरी पिंग। ये देखिए ये यहाँ पे डाल रहे हैं, लेकिन हम लोग को जोन में जल्दी से जाना होगा क्योंकि हमारे पास टाइम नहीं है। देखिए दोस्तों, पिंग नहीं आने पे बहुत बुरा लगता है, क्योंकि जब बंदे आने वाले होते हैं तो पिंग नहीं आती आपकी, फिर आप मारने में थोड़ी दिक्कत हो जाती है। तो आप दोस्तों ऐसा करा करिए कि पहले लेटा करिए, उसके बाद क्राउच किया करिए, फिर जंप किया करिए, तो पिंग थोड़ा आने लगेगी। मैं भी यही करता हूँ तो आने लगती है। देखिए जैसा कि मैंने कहा था कि हम लोग जोन में जा रहे हैं। जोन में हम लोग पहुंच चुके हैं। यहाँ पे हम लोग थोड़ा सामान वामान देखते हैं। जैसे कि मैंने देखा है कि मेरे पास लेवल 2 का हेलमेट नहीं है अभी। मैं लेवल 2 का हेलमेट ढूंढ लेता हूँ तब तक। एक्सटेंडेड मैग मिल गई है मुझे। एक्सटेंडेड मैग का दोस्तों आपको काम पता ही होगा कि वो 10 बढ़ा देती है सब में। ये देखिए दोस्तों, मैं इस पे जाने की भी कोशिश करता हूँ, लेकिन मेरे दोस्त मुझे बुला रहे हैं तो शायद मैं जाऊँ ना। लेकिन चलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ। लेकिन मेरे दोस्त मुझे बुला रहे हैं तो वहां पे जाना। जैसे कि दोस्तों मैंने आपको बताया था ये जगह भी अच्छी है। जब ऐसे आप हाउस में हो और सामने से बंदा आ रहा हो यार बालकनी से, तो जैसा कि मैंने आपको करके दिखाया था वैसा ही आपको करना है। बस इस बालकनी पे जाना है और उधर जो रेलिंग है उस पे चढ़ जाना है। वहां पे बंदा जल्दी नहीं आता है। और फिर जब आप वहाँ उस लोकेशन पे रहेंगे तो आपको बंदा देख नहीं पाएगा और आप बंदे को देख रहे होंगे। तो जैसे ही बंदा पीछे मुड़ जाए, आप पीछे से फायर कर सकते हैं और इजीली उस बंदे को नॉकआउट कर सकते हैं या फिर डायरेक्ट किल कर सकते हैं। ये ट्रिक्स 3-4 बंदों को इकट्ठे मारने में भी आपको मदद करेंगी या फिर एक बंदे को भी इकट्ठे मारने में मदद करेंगी। मैं अपने सारे दोस्तों को अपने साथ बैठा के ले चलता हूँ, जिससे कि हम लोग चिड़ने न मारे और चिड़ने न मारने में आसानी हो हम लोग को। जैसे कि अगर हम लोग ड्रॉप लूट लेंगे तो हमारे लिए थोड़ी आसानी हो जाएगी। तो मैं सोच रहा हूँ कि ड्रॉप लूटने चलूँ। जैसे ये भाई साहब देखिए कार 98 लेके बैठे हैं। मेरे पास कोई स्नाइपिंग गन नहीं है,
जबकि मैं स्नाइपिंग पे अच्छा हूँ, इसलिए मुझे एक ड्रॉप तो चाहिए रहेगा। चलिए पहले हम लोग आपको एनिवर्सरी मेला भी दिखा देते हैं कि एनिवर्सरी मेला क्या होता है और किस प्रकार का होता है। ये बहुत खतरनाक जगह होती है। पबजी वालों ने सारी चीजें इसी पे डाल दी है, लेकिन यहाँ पे इतने बंदे उतरते हैं भाई साहब, यहाँ पे बंदे हैं कहीं, इसलिए हम लोग पहले देख लेते हैं यहाँ पे भी कि अगर बंदा मिल जाए तो हम लोग बंदे को मार देते हैं, जिससे कि हमारे थोड़े किल्स बढ़ जाए। केडी रेशियो हमारा गिर जाएगा अगर 3 किल्स के साथ जाएंगे हम लोग। देखिए ये मेरी पहली वीडियो है, तो आप दोस्तों प्लीज सपोर्ट कीजिएगा और लाइक भी कीजिएगा। आपके सपोर्ट से ही मैं अगली वीडियो भी बनाऊंगा। अगर आप सपोर्ट करेंगे तो मैं अगला लोकेशन आपको दिखाऊंगा, पैड बोस्टो जो है वीकेंडी पे। वो एक सीक्रेट केव है जहाँ पे 4-5 ड्रॉप ऑलरेडी रहते हैं, आपको मैं दिखाऊंगा और आपको इससे भी मजा आएगी। मैं इसको टाइप कर देता हूँ कि जल्दी चलो, लेकिन मैंने कहा वो आ रहे हैं सब, तो मैंने कहा छोड़ो, देखा मैंने लिख दिया जल्दी। मैं जा रहा हूँ स्केलेटन वाले दोस्त के साथ। देखिए वो स्कारल अपने हाथ में लिया हुआ है और मैंने M416 और M762 रखी है। M762 को हम लोग दोस्तों कहते हैं बैरल। अब तक तो आपको पता चल ही गया होगा। दोस्तों हम लोग जा रहे हैं, लेकिन थोड़ा खतरा है क्योंकि आपको दिखाने के लिए बहुत आगे जोन चला गया है, लेकिन मुझे आपको एनिवर्सरी मेला दिखाना ही पड़ेगा, तो इसलिए मैं आपको दिखा रहा हूँ क्योंकि मैंने आपसे बोला था। ये देखिए इसने मुझे रोक दिया यहाँ पे। आप अपने राइट साइड में देख सकते हैं खूब सारे बलून्स और ये सब लगा हुआ है। मैं इसे लेके चलूंगा। अब इसको जाना नहीं होगा तो मैं एक ट्रिक करूंगा, इंडियन ट्रिक, कि मैं जा रहा हूँ और फिर वापस आऊंगा इसे लेने, तो ये थोड़ा डर जाएगा, इसलिए हमारे साथ वापस आने के लिए ये वापस आ रहा है। देखिए देखिए आप खुद देख सकते हैं वो वापस आ रहा है। अब मैं उसको बिठा लूंगा और चलता हूँ। मैं आपको मेला दिखा भी देता हूँ। ये देखिए राइट साइड में मेरे सामने, एकदम जस्ट सामने मेला है। इसके हम लोग चारों तरफ घुमा लेते हैं पहले। ये भी एक ट्रिक है जिससे कि बंदे आप पे फायर करें, अगर बंदे होंगे तो आपको पता चल जाएगा। अब हम लोग जा रहे हैं थोड़ा कैंप करने, जिससे कि हम लोग आपको चिकन डिनर करके दिखा सके, लेकिन हम लोग कैंप ही नहीं करेंगे क्योंकि हम लोग को कैंपिंग भी अच्छी नहीं और रश अच्छा करना है, क्योंकि जिससे कि केडी भी मेंटेन करना चाहिए। केडी मेंटेन रहेगा तो आपका टायर भी बढ़ेगा। जैसा कि देख रहे हैं हम लोग यहाँ पे आके कैंपिंग करने वाले हैं। यहाँ पे हमें उम्मीद है कि हमें थोड़े बहुत बंदे मिल जाए, जिससे कि हमारा केडी मेंटेन हो सके। ये पैन फिर से मिल रहा है मुझे। पैन की स्किन मैंने नहीं लगाई है दोस्तों अभी। अगर आप मेरी नई पैन की स्किन देखना चाहते हैं तो मेरी वीडियो को सपोर्ट कीजिएगा। नंबर 3 अपने कार ही में रहता है सिर्फ, लेकिन देखिए यहाँ पे गाड़ी आ गई है। जैसा कि मैंने दोस्तों आपसे कहा था कि गाड़ी जैसे ही आए तो उसे संभलने का मौका नहीं देना चाहिए। ये देखिए मेरे दोस्त भी ऐसे ही कुछ कर रहे हैं। मैं अब जाऊंगा। ये देखिए एक को मारा मैंने। अब मैं उधर से पीछे से जाना चाह रहा हूँ, देख लेता हूँ पहले कोई है तो नहीं। वो देखिए सर ऊपर आपको गाड़ी दिखी थी रेड कलर की। ये देखिए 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 बंदा जा रहा है। मैंने उसको काफी शॉट्स दिए। देखिए देखिए राइट में आपको दिखा होगा। ये देखिए जा रहा है, कोशिश कर रहा है मारने की मुझे। बहुत हेल्थ कम कर दिया था ड्रॉप शॉट से इसने। ड्रॉप शॉट्स बहुत अच्छे होते हैं, ये बहुत इफेक्ट करते हैं। इसने बहुत अच्छा ड्रॉप शॉट करने की कोशिश की थी, लेकिन हम लोगों की M416 कुछ कम नहीं थी। मेरे 4 किल्स हो गए हैं। मैं इसे थोड़ा लूटना चाह रहा हूँ, लेकिन यहाँ पे शायद बंदे हैं आसपास ही। मुझे शॉट्स पड़ रहे हैं। देखिए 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 मैं नॉक हो गया हूँ। लेकिन मेरा दोस्त भी नॉक हो गया नंबर 3। कोई मुझे बचाएगा। देखिए इसने स्मोक किया है। स्मोक मैंने कहा था दोस्तों, स्मोक जरूरत पे बहुत यूज आते हैं, काम आते हैं, इसे जरूर ले लिया करिए। जैसे कि मैंने अपने दोस्त को लिख के भेज दिया, थैंक यू। मेरा दोस्त आ नहीं रहा है इधर।
मैं ही चला जाता हूँ दोस्त के पास, लेकिन मुझे शॉर्ट्स पढ़ना जो शुरू हो गया इसलिए मैं नहीं जाऊंगा। ये मुझे बचा ले तो मैं उन लोगों की चटनी बना दूंगा एक ही बार में। आप देखना चाहेंगे दोस्तों पबजी प्लेयर्स की चटनी? देखिए मुझे बचा रहा है। इसलिए दोस्तों अपनी टीम जो हो वो आपको अच्छी रखनी चाहिए हमेशा, जो आपकी जरूरत पे हमेशा हम मदद कर दे। जैसा कि दोस्तों आप देख सकते हैं कि अभी मेरे पास हेल्थ किट खत्म हो चुकी है, इसलिए मैं बैंडेज मार रहा हूँ। मेरे पास लेकिन स्मोक है तो मैं वहां जाने की कोशिश करूंगा जो क्रेट पे मैंने मारा था अभी। अब देखिए हमारा दोस्त भी नॉक हो चुका है, उसे भी हेल्प चाहिए, लेकिन नंबर 3 वहीं पे तो वो हेल्प कर देगा। अभी हम लोग नहीं जा सकते क्योंकि यहीं पे हमें शॉर्ट पड़ रहे हैं। मैं वहां पे स्मोक करता हूँ दो नंबर 3 भी नॉक हो गया। नंबर 4 पहुंच रहा है कि नहीं? नंबर 4 चला गया अंदर। मैं स्मोक करता हूँ, मेरे पास 4 स्मोक है, मैं 2 कर लेता हूँ। उसके बाद मैं यहाँ पे जो सामान है वो लूट लेता हूँ क्योंकि मेरी हेल्थ कुछ खासा अच्छी नहीं है। मैंने आपको पहले दिखा दिया था। देखिए देखिए स्मोक सही हो रहा है। वो देखिए बंदा मुझे नहीं देख पाएगा, वो अंदर अंधी फायरिंग करेगा। मैं अपनी क्रेट ढूंढ लेता हूँ, मेरे लिए भी परेशानी है क्रेट ढूंढने की। ये मुझे क्रेट मिल गई। अब मैं इसमें से देख लेता हूँ क्या क्या है। अरे वाह, इसमें तो बहुत सारा सामान था। इसमें मुझे M24 भी मिल चुकी है। जैसा कि मैंने दोस्तों आपको बताया था कि मुझे स्नाइपर मिल जाए तो मैं तहलका मचा देता हूँ, तो मुझे अब स्नाइपर मिल चुकी है। तो दोस्तों अब मैं इनको दिखाता हूँ। मैं एनर्जी ड्रिंक पी लूँ वरना मैं एक और बार में नॉक हो जाऊंगा। अब मैं दोस्तों अंदर से जा रहा हूँ। 8x आ गया है मेरे पास। मैं उन लोगों को नॉक करने की पूरी कोशिश करूंगा और चिकन डिनर मारने की पूरी कोशिश करूंगा, जिससे कि आप मेरा विश्वास करें कि वो जगह वाकई अच्छी है। देखिए लेफ्ट की ओर से बंदा जा रहा है, आपको दिख ही रहा होगा। देखिए देखिए सामने वाले घर पे गया है, वो रेड वाले हाउस। वो हम लोग को डैमेज देने की कोशिश कर रहा है। ये देखिए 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 जीने पे आपको दिखा होगा, यहीं पे जीने पे था। अभी यहाँ पे, यहाँ एग्जैक्टली जैसे कि मेरे दोस्त को नॉक कर दिया इसने एक ही बार में। देखिए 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 वो भाग रहा है। वो देखिए उसने नेट किया, हम लोग को अंदर जाना चाहिए। बच गए हम लोग नेट से उसके। अच्छा खासा हम लोग को पता चल जाता है ये तो नेट वेट आता है। नेट के बाद छन से आती है, छन। आपने देखी होगी नेट की आवाज, आप तो पहचानते ही होंगे। ये देखिए बंदा रॉयल पास वाला बंदा है। मैं भी थोड़ा बहुत उसको डराता हूँ नेट देख के। कुक कर लेता हूँ पहले नेट और फिर मारता हूँ। नेट को हमेशा कुक कर लेना चाहिए, अगर वो कुक नहीं होगा तो फिर आपको परेशानी होगी बंदे को मारने में, और बंदे को पता चल जाएगा जैसे उसने कहा था, जैसे मुझे पता चल गया और मैं वहां से भाग लिया। देखिए वहां पे सामने एक बंदा था, मेरा दोस्त उसको नॉक कर दिया है। इसने स्मोक किया है, मैंने वहां पे ही वो फेंका है मौली, जिससे कि उसको घबराहट हो और वो बाहर आए। मैं अंदर जा रहा हूँ, 2 बंदे हैं मुझे दिख गए। अब अगर ये दोनों आ गए तो मेरी तो शामत आ जाएगी, इकट्ठे आ गए तो मैं कोशिश करूंगा इन्हें मार दूं दोनों को एक साथ। देखिए देखिए वो देखिए आ रहा है। मैं इधर गया पहले इधर से उसे मारने लगा। देखिए उसको मैंने मार दिया है। नाम देखिए उसका स्कल पिकाचू, पिका पिका पिकाचू। मैं कोशिश कर रहा हूँ कि मेरा चिकन डिनर हो जाए, क्योंकि मैं बस 2 से 3 लोग बचे हुए हैं अब, और 3 लोगों को मारना तो आसान है एक स्क्वाड के लिए पूरी। अभी भी जोन काफी बड़ा है, तो हम लोग को देखना है कि चिकन डिनर हो पाता है कि नहीं हो पाता है। हम लोग चिकन डिनर की सफलता एटेक्स है मेरे पास, आप देख सकते हैं। वहां कहीं से बंदों की हलचल आ रही है और बंदे यहीं कहीं हैं शायद, और वो शायद गिली सूट में है क्योंकि वो दिख नहीं रहे हैं अच्छे से।
ये देखिए सामने से बंदे आ रहे हैं, सामने से बंदे आ रहे हैं। 2 बंदे दिखे मुझे, 2 बंदे दिख चुके हैं और मैं ऊपर जाऊंगा और उन्हें हेडशॉट देने की कोशिश करूंगा। ये देखिए सामने आपको दिख रहे होंगे जोन से भागते हुए 2 बंदे। एक एक को मैंने देखा, मैंने मारा, एक को शॉट पड़ा। मैं दूसरे को शॉट मारूंगा क्योंकि दोनों एक ही पेड़ के पीछे खड़े हैं। अजीब नूब है। देखो मैंने एक को नॉक कर दिया है, दूसरा भी ज्यादा देर तक बच नहीं पाएगा। वो अब वहां पे स्मोक कर रहा है, इसीलिए मुझे जल्दी करनी होगी। वो देखिए दिखा मुझे, लेकिन वो स्मोक कर चुका है तब तक। अब मैं वहां पे जा रहा हूँ जिससे कि उनको क्लोज रेंज से मारने की कोशिश करूंगा। क्लोज रेंज से मारने में बहुत खतरा है दोस्तों, तो आप अपनी ये क्लोज रेंज वाली प्रैक्टिस तभी कीजिएगा जब आप अपनी टीम के साथ हो, जिससे कि वो आपको बचा ले। जैसा कि दोस्तों मैंने कहा था, देखिए चिकन डिनर हमारा हो चुका है और अब हम इसे सेलिब्रेट कर सकते हैं। हम लोग देख लेते हैं। देखिए हम वीपी भी हैं, डैमेज 1015 का है, किल 6 है, सपोर्ट 100 का सिर्फ। हम लोग अब मेडिकेट यूज कर रहे हैं। देखिए जैसा कि दोस्तों मैंने आपसे कहा था कि ये लोकेशन कितनी फायदेमंद है। देख सकते हैं आप, हमें 6x इसके पास था, लेकिन ये हम लोगों को हरा नहीं पाया क्योंकि टीम वर्क था और इसके पास ग्रोजा वगैरह सब थी। देखिए मैं अब थोड़ा सा सेलिब्रेट कर लेता हूँ। तो दोस्तों अगर आपका सपोर्ट रहा इस वीडियो में तो हम आपसे अगली वीडियो में फिर से मिलेंगे। तब तक के लिए टाटा बाय बाय। बस एक में हो गया यार, तुम्हारे चक्कर में हुआ है। क्यों बुला लिया तुमने आंटी को, इनको? और क्या सुमी ने बताया था वो सेव करना होता है, बंद नहीं करना होता है। इसे बंद नहीं किया मैंने, अपने आप ही बंद हो जाएगा। अभी रिकॉर्डिंग, ये रिकॉर्डिंग नहीं है, तो क्या है? गधे हो।